ଆଜିର ଦିନରେ ଅକ୍ସିଜେନର ଭୂମିକା ଅତ୍ୟନ୍ତ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ରହିଛି, କାରଣ ଯେଉଁ କୋଭିଡ଼ ଆକ୍ରାନ୍ତ ରୋଗୀମାନେ ଅକ୍ସିଜେନ ଅଭାବରୁ ଅନେକ ସମୟରେ ମୃତ୍ୟୁବରଣ କରୁଥିବାର ନଜର ସାମ୍ନାକୁ ଆସିଛି। ତେବେ ଦିଲ୍ଲୀ, ହରିୟାଣା, ମହାରାଷ୍ଟ୍ର, ଛତିଶଗଡ଼ ଭଳି ରାଜ୍ୟରେ ଏହାର ସ୍ଥିତି ସଙ୍ଗୀନ। ଆୱାର ଏୟାର ଲିଫ୍ଟିଂଠୁ ଆରମ୍ଭ କରି ଓଡ଼ିଶାରୁ ଅକ୍ସିଜେନ ସପ୍ଲାଏ ହେଉଛି ଏଭଳି ଅନେକ ରାଜ୍ୟକୁ। ତେବେ ଅକ୍ସିଜେନର ଯେଉଁ କେମିତି ରହିଛି, ଅକ୍ସିଜେନର ଚାହିଦା କେମିତି ରହିଛି, କିମ୍ବା ଅକ୍ସିଜେନର ଉତ୍ପାଦନ କେମିତି ରହିଛି, ଆମେ ଆଜି ଆପଣଙ୍କୁ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଜିରୋରୁ ରିପୋର୍ଟ ଦେଖାଇବୁ। ଗୋଟେ ଅକ୍ସିଜେନ ଫ୍ୟାକ୍ଟ୍ରିରେ କିଭଳି ଭାବେ ମେଡ଼ିକାଲକୁ ଅକ୍ସିଜେନ, ଲିକ୍ୱିଡ଼ ଅକ୍ସିଜେନ ତିଆରି କରାଯାଇ ସପ୍ଲାଏ କରାହେଉଛି, ଆଉ କ'ଣ ସେଠି ଆବଶ୍ୟକତା ରହିଛି, ଆଉ ଖାସ କରି ସେଠିକାର କର୍ମଚାରୀମାନେ କେତେ ଡେଡିକେଟେଡ଼ଲି କାମ କରୁଛନ୍ତି ଏଭଳି ମହାମାରୀ ସମୟରେ ଲୋକଙ୍କ ପାଇଁ ନିଜ ଜୀବନକୁ ବାଜି ଲଗାଇ, ତାର ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ରିପୋର୍ଟିଂ ଆଜି ଆମେ କରିବୁ। ଆମେ ଏବେ ଅଛୁ ରାଉରକେଲା ବେଦବ୍ୟାସ ଅଞ୍ଚଳରେ ଥିବା ଏକ ଅକ୍ସିଜେନ ଫ୍ୟାକ୍ଟ୍ରିରେ, ଯେଉଁଠି ଅକ୍ସିଜେନ ତିଆରି କରି ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲାର ପ୍ରତ୍ୟେକ ହସ୍ପିଟାଲକୁ ସପ୍ଲାଏ କରାଯାଏ, ଆଉ ସମସ୍ତ ହସ୍ପିଟାଲ ଏହି ଏକ ଅକ୍ସିଜେନ ଫ୍ୟାକ୍ଟ୍ରି ଉପରେ ଡିପେଣ୍ଡ। ଆଉ ଏଠୁ ମଧ୍ୟ ଅନ୍ୟ ଜାଗାକୁ ମଧ୍ୟ, ଝାରସୁଗୁଡ଼ା, ସମ୍ବଲପୁର ଭଳି ଅଞ୍ଚଳକୁ ମଧ୍ୟ ଅକ୍ସିଜେନ ସପ୍ଲାଏ କରାଯାଏ। ଆମେ ଏବେ ସିଧାସଳଖ ଚିତ୍ର ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାଉଛୁ। ଆମେ ଏବେ ଅଛୁ ସେହି ଜାଗାରେ, ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ କିଭଳି ଅକ୍ସିଜେନ ସିଲିଣ୍ଡର ମାନେ ଏଠି ଲୋଡ଼େଡ଼ ଅକ୍ସିଜେନ ସିଲିଣ୍ଡର ଅଛି, ଆଉ ଯାହାର ତାର କର୍ମଚାରୀମାନେ ମଧ୍ୟ ଛିଡ଼ା ହୋଇଛନ୍ତି, ଆଉ ଯେଉଁମାନେ କି ଆଉ କିଛି ସମୟ ପୂର୍ବରୁ ଏଠି ଅକ୍ସିଜେନ ଲୋଡ଼ିଂ କରୁଥିଲେ। ତେବେ ସିଧାସଳଖ ଆମେ ଜାଣିବା, ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ନେବା ଏ ଫ୍ୟାକ୍ଟ୍ରିରେ ଯେଉଁମାନେ କାର୍ଯ୍ୟରତ କର୍ମଚାରୀ ଅଛନ୍ତି, ଅଧିକାରୀ ଅଛନ୍ତି, ତାଙ୍କଠୁ କିଭଳି ଭାବେ ଏ ମହାମାରୀର ମୁକାବିଲା ପାଇଁ ସେମାନେ ତତ୍ପର ହୋଇ ଅକ୍ସିଜେନର ଉତ୍ପାଦନ କରୁଛନ୍ତି। ଆପଣଙ୍କଠୁ ମୁଁ ପ୍ରଥମ ଜାଣିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବି, ଏବେ ଅକ୍ସିଜେନର ଯେଉଁ ଚାହିଦା ରହିଛି ଆପଣଙ୍କର ଫ୍ୟାକ୍ଟ୍ରି, କେମିତି ସେ ଚାହିଦାକୁ ପୂରଣ କରୁଛି? ନାଇଁ, ଚାହିଦା କହିଲେ ଆମେ 100% ପୂରଣ କରିପାରିବୁ, ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ର ଯଦି ଆମକୁ ସଫିସିଏଣ୍ଟ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିସିଟି ମିଳିବ ତାହେଲେ ଆମେ ଯେତେ ଦରକାର ହେବ ଆମେ ଦେଇପାରିବୁ। କିନ୍ତୁ ଆମକୁ ଯେଉଁ ଅବଷ୍ଟ୍ରାକଲ୍ ହେଉଛି ସେଇଟା କହିଲେ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିସିଟି ଅବଷ୍ଟ୍ରାକଲ୍ ହେଉଛି, ଏତେ ଟ୍ରିପିଂ ଆୱାର୍ସ ଏତେ ବଢ଼ିଯାଉଛି, ଆମେ ଚାହିଁଲେ ବି ଠିକ୍ ଭାବରେ ପ୍ରଡ଼କ୍ସନ୍ କରିପାରୁନୁ। ଯଦି 100% ପ୍ରଡ଼କ୍ସନ୍ କରିବୁ ତାହେଲେ ଏଠିକାର ଯେତେକ ହସ୍ପିଟାଲ ଅଛି, ନର୍ସିଂହୋମ୍ ଅଛି, ତାଙ୍କୁ ଦେବାରେ ଆମର କୌଣସି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ। କେଉଁ ଜାଗାକୁ ଆପଣ ସପ୍ଲାଏ କରୁଛନ୍ତି? ମେନ୍ଲି କହିଲେ ଆମେ RGH ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ହସ୍ପିଟାଲ, IGH ଯେଉଁଟା RSP ଦ୍ୱାରା ପରିଚାଳିତ, ପ୍ଲସ୍ ଆପଣଙ୍କ ଭେସେଜ ପଟେଲ, ଶାନ୍ତି ମେମୋରିଆଲ, ଆସ୍ଥା ମେଡ଼ିକାଲ, ଯେତେ ରାଉରକେଲାରେ ସବୁ ଅଛନ୍ତି, ଆପଣଙ୍କର CDMO ସୁନ୍ଦରଗଡ଼, ସବୁ ବଡ଼ ବଡ଼ ହସ୍ପିଟାଲ ଯେତେ, ଆଉ ଛୋଟ ଛୋଟ ହସ୍ପିଟାଲ ମଧ୍ୟ ଆମେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଦେଉଛୁ। ଟୋଟାଲ 50 ହସ୍ପିଟାଲ ନର୍ସିଂହୋମ୍କୁ ଆମେ ଦେଉଛୁ। ଇଲେକ୍ଟ୍ରିସିଟି କଥା କହିଲେ, ଇଲେକ୍ଟ୍ରିସିଟି ଯଦି କଟିଯାଏ ଆପଣଙ୍କ ଫ୍ୟାକ୍ଟ୍ରି ସଟ୍ଡାଉନ୍ ହୋଇଯିବ, ଆଉ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିସିଟି ଆପଣ ଉତ୍ପାଦନ କରିପାରିବେନି, ତ ଏଥିପାଇଁ ଜିଲ୍ଲା ଏହି ସମୟରେ ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନକୁ ଆପଣ ଜଣାଇଛନ୍ତି କି ଏ ବିଷୟରେ? ହଁ, ଏ ବିଷୟରେ ଆମେ ଜଣାଯାଉଛି, RSPକୁ ବି ଜଣାଇଛୁ, ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନକୁ ବି ଜଣାଯାଉଛି। ସେମାନେ କହୁଛନ୍ତି ଆମେ ଆପ୍ରୋପ୍ରିଏଟ୍ ଷ୍ଟେପ୍ ନେବୁ ଯେମିତି ଏଇଟା ନ ହେବ, ସେଇଟା କୁହାହେଇଛି, ଅଲରେଡ଼ି କେତେଥର କୁହାଯାଇଛି। ଆମେ କହୁଛୁ ଆମେ ଗୋଟେ ସିଙ୍ଗିଲ୍ ଫେଡ଼ର ଦେଇଦିଅନ୍ତୁ ଇଲେକ୍ଟ୍ରି ପାଇଁ, ଆମକୁ ଗୋଟେ ସିଙ୍ଗିଲ୍ ଫେଡ଼ର ଦେଇଦିଅନ୍ତୁ, ସୋ ଦ୍ୟାଟ୍ ଆମର ମାନେ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିସିଟି କିଛି ମାନେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ନ ହେବ। ଆମେ ମନ ଇଚ୍ଛା ମାନେ ଯେତିକି ରିକ୍ୱାର୍ଡ଼ କ୍ୱାଣ୍ଟିଟି ଆପଣଙ୍କର ମେଡ଼ିକାଲ ସେଣ୍ଟର ଆମେ କରିପାରିବୁ। ଯଦି ଆମକୁ ସ୍ପେଶାଲ୍ ଫିଡ଼ର ଗୋଟେ ଦେବେ ତାହେଲେ ଏସବୁ ସମସ୍ୟା ରହିବ ନାହିଁ। ଆମର କହିବାର ଅଛି ବା ନିବେଦନ କରିବାର ଅଛି, ଆମକୁ ଗୋଟେ ସ୍ପେଶାଲ୍ ଫିଡ଼ର ଦିଆଯାଉ, ତାକି ଆମର ମାନେ ଯେଉଁ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିସିଟି ଠିକ୍ ରହିଲେ କୌଣସି ଜାଗାରୁ ସିଲିଣ୍ଡର ଆସିଲେ, ସେ ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ ଛଡ଼ା ଅନ୍ୟ ଜାଗାରୁ ଆସିଲେ ବି ଆମେ ଦେବା ପାଇଁ କିଛି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ। ଫେଡ଼ର ଏକ ପ୍ରକାର ଦରକାର। ଏଠି ଯେଉଁ କେତେ ଜଣ କର୍ମଚାରୀ ଅଛନ୍ତି, ଆଉ କେତେ ସେମାନେ କେତେ ସମୟ ଧରି ଡେଡିକେଟେଡ଼ଲି କାମ କରୁଛନ୍ତି? ଆପଣ ଆମେ ଦେଖୁଥିଲୁ ଆଗରୁ ଏ ଯେଉଁ କର୍ମଚାରୀମାନେ ଏଠି ଥିଲେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କାମ କରୁଛନ୍ତି, ତ କେତେ ସିଫ୍ଟର କାମ ହେଉଛି, କେତେ ଘଣ୍ଟା ଫ୍ୟାକ୍ଟ୍ରି ଚାଲୁଛି? ଇଏ ତିନୋ ସିଫ୍ଟ ମେ କାମ ହୋତା ହେ 24 ଘଣ୍ଟା, 24x7 ଫ୍ୟାକ୍ଟ୍ରି ଅଭି ଏ କୋଭିଡ଼ କେ ଟାଇମ୍ସ ମେ ପୁରେ 24x7 ଡେଡିକେଟେଡ଼ଲି ଫ୍ୟାକ୍ଟ୍ରି ଚାଲ ରହି ହେ। ୟା ଅରାଉଣ୍ଡ 45-50 ଏମ୍ପ୍ଲୟିଜ୍ ଏ ସେବା ମେ ଲଗେ ହୁଏ ହେ 24 ଘଣ୍ଟା। जो काम कर रहे हैं यहाँ पर, निश्चित रूप से कहीं ना कहीं ये लोगों मैंने अभी का टाइम में अपने जान का बाजी लगा कर अपना टाइम, अपना घर द्वार सब भूल के काम कर रहे हैं, तो इनको आपका जो कंपनी का तरफ से, फैक्ट्री का तरफ से पूरी तरह सुरक्षा, पूरी तरह उनके जो जिम्मेदारी ये कंपनी अपना ले रही है? हाँ, कंपनी की तरफ से पूरी फुल सुरक्षा दी जा रही है। सिर्फ कोविड टाइम्स में ही नहीं, सारे सुरक्षा मानक जो है, जो स्टैंडर्ड्स है, वो हम लोग का एवरी डे फुलफिल, हमेशा ही फुलफिल रहता है। प्लस जो हमारे एम्प्लॉयज़ है वो खुद भी ये कोविड के टाइम्स में एज एन एम्प्लॉय नहीं, सब अपने आप को एज ए सेवक, सोशल वर्कर उसी हिसाब से डेडिकेटेडली काम कर रहे हैं। और
क्या जरूरत है इधर आप लोगों, एक तरह से देखा जाए तो अपना फैक्ट्री चलाने का साथ साथ अभी एक महामारी का टाइम में सेवा कर रहे हैं जैसे फील होना चाहिए, मतलब अपने आप को कि हम लोगों एक ऑक्सीजन जैसे कीमती चीज लोगों को दे रहे हैं, तो इस तरह माने इस चीज को लेके आप लोगों कितना डेडिकेटेड है? हमारा सिर्फ और सिर्फ ये मकसद है कि जो भी मेडिकल ऑक्सीजन की डिमांड आ रही है हम उसे फुलफिल कर सकें, और हमारी पूरी वही कोशिश हो रही है हम कि हमारा हर एक एम्प्लॉय, चाहे हमारा गेट कीपर से लेके हमारे प्लांट इंचार्ज से लेके जो भी है, सबका हमारा एकमात्र मकसद है कि हम ये जो मेडिकल की रिक्वायरमेंट है उसको हम लोग फुलफिल करें, और हम लोग पूरा फुलफिल कर पा रहे हैं। सिर्फ थोड़ी सी दिक्कत हमें इलेक्ट्रिसिटी पावर की आती है, जो वेदव्यास एरिया में काफ़ी ट्रिपिंग होती है, हमने हर लेवल पर हायर अथॉरिटीज़ को बोला भी है, बाकी हम अपनी तरफ से हमारा फुल चेष्टा रहती है। इलेक्ट्रिसिटी रो प्रॉब्लम गोटे मेजर जिनस रखुची, मुझे अनुरोध करी आम कैमेरा पर्सन को सीधा सड़क दृश्य देखा जो भी फिलिंग हुए एक्चुअली यही जगार या सेपटे सेपट इ अटोमेटिकाली प्लांट रही, से प्लांट रु सीधा लिक्विड ऑक्सीजन बाहरी आसी ये जो सिलिंडर लगी सिलिंडर ही फिलअप हुए आउ सिलिंडर सीधा लोड हो जाए हॉस्पिटल मानू आम सहित जोड़ी हे पुणी थे टेक्निकल इंजीनियर, ये जो फैक्ट्री टेक्निकल इंजीनियर जी अच्छा जानवा ये जो टेक्निकल जिनस विषय केमती लोडिंग होमती केोडिंग होते परिमाणे उत्पादन हो लिक्विड ऑक्सीजन केमती जोगा ए विषय संपूर्ण तथ्य जानवा जानवाक चाहिए आपंठू केमती ये जो लिक्विड ऑक्सीजन जो तैयारी प्रक्रिया केमती रही दिन को लिक्विड ऑक्सीजन नुह लिक्विड ऑक्सीजन रू गैसियस फॉर्म हो गैस सिलिंडर डायरेक्ट फिलिंग हो गैस रे आमे कौन कर लिक्विड कंटेनर आम जो एसी अच्छे एयर सेपरेस यूनिट लिक्विड फॉर्म कर गैसियस कर सिलिंडर फिलिंग कर डेली आम सिलिंडर आम डिमांड अनुसार 20-30-40 जदि दरकार पड़ो आम भी डेली गोटे सिफ्ट 200 सिलिंडर दे पारू बर्तमान सिस्टम आम सिस्टम कराई मैंने डी टाइप सिलिंडर आ बी टाइप सिलिंडर दुई टाइप सिलिंडर अच्छी आ प्योरिटी आम रोज मैक्सिमम 90 मिनिमम हो 99.57 मैक्सिमम रखु जो प्रोब्लेम जमी पेसेंटर किसी प्रोब्लेम न हो पार से आम प्रिकॉशन निया सब फिलिंग करेंगे कौन से असुविधा ना गोटे प्रोब्लेम हो लाइन प्रोब्लेम करेन्टर प्रोब्लेम है जस्ट 1 मिनट जब आप ड्रिप हो गला पूरा आम डिस्टर्बेंस हो गला प्लांट डिस्टर्बेंस हो गला प्योरिटी पड़े प्रोडक्शन कम सब रकम से आम बहुत फेस करूँ जदि लाइन ठीक रोक 24 आवर्स आम मेडिकल दे पारू किसी असुविधा ना प्रडक्शन प्रडक्शन हो पार आहरी दरकार सिलिंडर सिलिंडर आसे भी आउ फिलिंग कर जस्ट आपमान डेली धर आप 200 सिलिंडर गोटे 200 आम 200 सिलिंडर फिलिंग बर्तमान 150-200 करूँ 250-300 भी सिलिंडर आम फिलिंग करूँ आम 400 सिलिंडर फिलिंग मैक्सीम 400-500 सिलिंडर फिलिंग कर ना सर्टेज बर्तमान सुधा आम जी आसूँ आम फिलिंग करके दौर डिमांड अनुसार फुलफिल करें सिलिंडर कौन से आम एम्प्टी ना तर सिलिंडर आज स्टक् रोसे ना सांगे सांगे आपको फिलिंग करके रेड करूँ जो डिमांड हो आसिक नौकर एम्प्टी आणिक दौर कौन से बर्तमान सर्टेज प्रश्न ना आम अधिक या डेली गोटे सिफ्ट मैंने 8 घंटे आम 200 सिलिंडर दे पारे जदि इंडस्ट्रियल बंद करके मेडिकल पर 200-200-400-600 सिलिंडर डेली जदि प्लांट ठीक रुए प्रॉब्लम न हुए लाइन करंट प्रॉब्लम रही 600 सिलिंडर डेली हो आम देखु ग्राउंड जीरो रु आम रिपोर्ट देखा आज आपको किभली भाव ऑक्सीजन ऑक्सीजन तैयारी ऑक्सीजन सुंदरगढ़ जिला नुहे सुंदरगढ़ आखपाख जिला को सब हॉस्पिटल को सप्लाई होती से ही फैक्ट्री जो आम देखा आपको ग्राउंड जीरो रु रिपोर्ट देखा तेरे 24 घंटा अहरह ए फैक्ट्री रे काम रोचे तीन सिफ्ट रे काम करुछंती कर्मचारी माने घर खाइबा पीबा किंबा निजर जो परिवार को भूली कर्मचारी माने एटी रही अधिकांश कर्मचारी अधिकांश अधिकारी माने एटी रही फैक्ट्री मानकर काम करुछंती आ लोकंक जीवन बंचैया पई ऑक्सीजन नो उत्पादन करुछंती आ द्वितीय कथा हला सबुट गुरुत्वपूर्ण कथा हला फैक्ट्री रे जदि शटडाउन न हुए बा इलेक्ट्रिसिटी कट ऑफ न हुए तबे फैक्ट्री 24 घंटा कोन 7 दिन नुहे मास धरी कंटिन्यू चली पारिबो आउ अनवरत भावे सुंदरगढ़ जिला को सुंदरगढ़ जिलार समस्त हॉस्पिटल को एवं यार आखपाख अंचल समस्त हॉस्पिटल को ऑक्सीजन जोगे दे पारिबो।
किंतु जदि करेंट सटडाउन होबा करेंट कट हो तबे फैक्ट्री उत्पादन बंद रहा स्वाभाविक तेणु एम गोटे से टेक्निकल प्रॉब्लम जहाँ को से अनुरोध करते फैक्ट्री कर्मचारी फैक्ट्री अधिकारी करेंट यही समय भितर ये महामारी समय जदि ऑक्सीजन उत्पादन बंद न करने इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड को कि प्रशासन को अनुरोध करेंट कट ऑफ दिगरे ध्यान देवाई आमती चेष्टा करेंट कट ऑफ कि सटडाउन न होगापी राउरकेलु अमीर रंजन परिडा अर्गस न्यूज।